इस ड्रेनेज होल से काफी समय से किसी की रोने की आवाजें सुनाई दे रही थी। तो इसी का जांच करने के लिए इन्होंने यहाँ पर एक कैमरा सेट कर दिया और बाहर बैठकर कैमरा से इसकी जांच करने लगे। और एक दिन इनको ड्रेनेज लाइन में दो आंखें चमकती हुई दिखाई देती है और एक कुत्ता बाहर निकल के आता है जो काफी समय से इस ड्रेनेज लाइन में फंसा होता है। और आसपास में बात करने पर पता चलता है कि पहाड़ी पर एक आदमी का कुत्ता 20 दिनों से गुम हो गया था। जब इस कुत्ते का मालिक यहाँ आकर इसका नाम पुकारता है तो कुत्ता बाहर आकर अपने मालिक को देखकर जोर जोर से रोने लगता है और फिर इसका मालिक अंदर उतरता है और बच्चों की तरह गोद में लेकर इसे बाहर निकाल देता है। 20 दिनों बाद इस कुत्ते का मालिक इसे जिंदा देखकर बहुत ही खुश होता है।